भारतीय सेना का एक जवान रेलगाड़ी से घर पर जा रहा था। रेलगाड़ी ऊंचे पहाड़ों के बीच से तेज बारिश में चल रही थी, लेकिन अचानक एक भारी चट्टान पहाड़ से खिसककर सड़क पर आ गिरी। ड्राइवर ने फौरन ब्रेक लगाए, लेकिन रेलगाड़ी बेकाबू होकर खाई की तरफ बढ़ने लगी और आधी रेलगाड़ी हवा में लटक गई। यात्रियों में चीख पुकार मच गई। तभी जवान एक रस्सी लेकर रेलगाड़ी से बाहर निकला और फुर्ती से रेलगाड़ी के पिछले हिस्से को रस्सी से बांधा और पूरी ताकत से रस्सी खींचनी शुरू की। धीरे धीरे रेलगाड़ी खाई से सुरक्षित पटारी पर लौट आई। सभी की जान बच गई, लेकिन किसी ने जवान को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।